हाँ मैं ठीक हूँ, तू बता। तब भाभी बोलती है, कपड़ा उतार, मुझे देखना है। दूर हटो, ये क्या कर रही है भाभी, मुझे दिखाओ तो देखो भाभी, ये तुम बहुत बदतमीजी कर रहे हो, मुझे कुछ नहीं पता, मुझे अंदर देखना है। तब सासू माँ बोलती है, ये क्या हो रही है, दिमाग खराब हो गया है क्या? मम्मी भाभी ना पागल हो गई है, देखो ना मेरे कपड़े उतार रही है। सच में बहू, तू पागल हो गई है। मुझे ना तुझ पर पहले से ही शक थी कि तुम हो चरित्र, तभी तो आज 5 साल हो गए लेकिन तुम बच्चा नहीं दे पाई हो। समाज में नाक कटा करके रख दी। इसे ना लड़के में नहीं, लड़की ने इंटरेस्ट है। तुम्हें शर्म नहीं आती? एक लड़की होकर लड़की के साथ गंदी काम करती हो। आज बेटे से कहकर तुम्हें घर से निकालती हूँ। छी, तुझे तो बहू कहते हुए शर्म आती है, बदतमीज कहीं के। बस माँ जी, आपको जो बोलना था आपने बोल दिया। इसके सच्चाई जानना चाहते हो, मैं इसकी सच्चाई आपको बताती हूँ, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा अगर मुझे इग्नोर किया तो मैं सर्वनाश कर दूंगा। अगर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब किया तो मैं घर, धन दौलत और खुशियों से भर दूंगा। तुम्हारे जो बरहा ओयो में छूट गई थी ना, वो थैले में डालकर गेट पर रख देता हूँ। ये है आपकी बेटी के काली करतूते। तब माँ बेटी बहू